गेमर वर्सेस बॉयज गेमर के बीच में। चलो देखते हैं कौन सबसे बेस्ट गेमर है। यहाँ पर गाइस लड़कियों की तरफ से श्रेया और लड़कों की तरफ से कालू। तो श्रेया जी बताइए आप लैंडिंग कैसे करते हो? पैरासूट से। अबे जाहिल औरत, मेरा मतलब किस तरह की लैंडिंग होती है? अच्छा समझ गई। हम लोग ना सेफ लैंडिंग करते हैं और ऐसी जगह पर उतरते हैं जहाँ बंदे कम उतरे। और काले तू? हमारी लैंडिंग तो सर पर कफन बांध के होती है और उतरते भी ऐसी जगह जहाँ पर आधा सर्वर उतरता है। हम लोग स्ट्रेटेजी के साथ और दिमाग से खेलते हैं और हम दोस्तों के साथ हाथों से खेलते हैं। पूरी बाबे दिया मेर जट डोंट केयर। हम खेलते खेलते आपस में एक दूसरे से बात भी करते हैं और हम खेलते खेलते आपस में एक दूसरे की माँ बहन कर देते हैं।